जालोर सूरी सांसद देवजी पटेल ने आज रविवार को भीनमाल, सांचौर विधानसभा क्षेत्र के बाढ़ प्रभावित चोरा, बिजोल, खेड़ा, पुनासा, वाड़ा, बाड़वी सहित कई गांवों का दौरा किया। स्थानीय ग्रामीणों से रूबरू होकर उन्होंने समस्या आवागमन के रास्ते, बिजली, पानी की व्यवस्थाओं को सुचारू करवाकर समस्याओं के निस्तारण हेतु विभागीय अधिकारियों से दूरभाष पर वार्ता के निर्देश दिए एवं जिन गांवों में अभी तक पानी का बहाव है उन गांवों में स्थानीय ग्राम पंचायत को मच्छरों के प्रकोप को रोकने के लिए फॉगिंग एवं दवाओं की छिड़काव करने के निर्देश दिए। माफी नहीं देगा, वादो ठोस चीज, ये वारंटी ने गारंटी में फर्क है। कई जगह माने लखेला होवे के वारंटी दे हमें, गवर्नमेंट कंपनी लगे कोई भी लगे, और एक लगे गारंटी, गारंटी में पाको। तो वो आपने जनप्रतिनिधि होवारे नाते और जरूर कहूं कि यह समस्या रो समाधान करवारे वास्ते मारी भरपूर कोशिश ने मारी पूरी ताकत ईआरए मोन लगा छे ताकि थोड़ी 15-20 पंचायत हो योने फायदो वेरो और जरूर मुके वास्ते 2 दिनों 3 दिनों रे मोए 15 तारीख के बाद में मैं प्रधान एमएलए जाई होने सीएम हुई रजूआत करी। सीएम ने समझावी के भाई आ देवा थी अतरी पंचायत में फायदो हुए वो बात तो प्रोजेक्ट समझावी यानी करवारी पूरी कोशिश मोरी ओई जैसे कि मैं यानी पूरा कराऊं वो जरूर मौका कौन है वो अतरा वास्ते उनको दियो के वादो कौन है विक्रम सिंह जी को एक निवेदन करो वादो कई चीज रो कराए सर ये मारे पाए वो तो की कर बजा सेंपुरा छोड़ा हाथीरू पानी जतो हमें 15 नुकसान की तो है मारो क्यों ये मैं वो बात बीजी कर रही हूं हमें तो ये बात मैं बीजी बात ना किया वो बीजी बात वो निवेदन हो कर रही हूं कि ओपे यानी बंदा आए होटल में ऑप्शन है जब ओपे हवे जाइने सरकार में वही बात ना कि भाई बे वक्त या बे बड़ा पानी आई बाढ़ आई जेने कारण नुकसान हो गया ना तो तो एक आप प्रस्ताव थोड़ा बदल देगा तो हमने 18 तारीख में प्रस्ताव लगता जालोर सूरी सांसद देवजी पटेल ने संत श्री खेताराम महाराज की जन्मस्थली बिजरोल खेड़ा में खेतेश्वर भगवान के दर्शन कर क्षेत्र में सुख शांति एवं अमन चैन की कामना की एवं ब्रह्मधाम तीर्थ आशोत्तरा के गादीपति तुलसाराम महाराज से आशीर्वाद भी लिया।